एक बंदर ने बहुत मेहनत से एक निन्हे से कीले का पौधा लगाया। फिर वो उसे रोजाना पानी देता और उसकी खूब देखभाल करता। लेकिन जब वो पौधा बड़ा हो गया और फल देने लगा, तो एक दूसरा बंदर आकर उसके सारे केले खा जाता है। तो बंदर मायूस होकर पुलिस को फोन करता है ठीक है। और रोते हुए पुलिस को सब कुछ बताता है। फिर पुलिस दूसरे बंदर को होकर गिरफ्तार कर लेती है। फिर बंदर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।